बॉईल करना है, ना उसको सुखाना है, ना उसको पोंछना है। सिर्फ़ उसको छील लेना है और उसे ना अच्छे से घिस लेना है, जैसे कि हमने आलू के घिसे थे। और वो डायरेक्टली तेल में ही घिसना है और उसके बाद आप उसे आराम से पकाएँ, अच्छे से पकाएँ और उसको क्रिस्पी होने दें थोड़ा-सा, और उसके बाद उसे निकाल लें। मतलब और जितना चाहे ना उतना बनाएँ, मतलब कुछ ऐसा नहीं है कि इसको बॉईल करना है, फिर सुखाना है, मतलब ये सबसे मुझे अच्छी चीज़ लगती है। और इंस्टेंट का इंस्टेंट, मतलब तुरंत का तुरंत निकल के आ जाता है और वो भी क्रिस्पी।